देखो जी, अब हम इसे पंप को क्लॉकवाइज घुमाना शुरू करेंगे। ये देखो 1 2, अब ये 3 कर लेंगे। ये देखो अब 3 हो गया। देखो ये निशान भी 3 पे आ गई, दूसरी छोटा वाली सुई भी हो रही है, पूरा 3 हो गया। तो हम इसे पूरे 3 पे लॉक करेंगे। ये तीनों बोल्ट चढ़ावेंगे इसके। देखो हमने डायल के ऐसे इसका टाइमिंग मान के दिखा दिया अपने मिस्त्री भाइयों को भी और किसान भाइयों को भी। इस तरह टाइमिंग मान देंगे तो आवाज़ भी बेहतरीन रहेगी, तेल का एवरेज भी बढ़िया रहेगा और ट्रैक्टर का पिकअप भी बढ़िया रहेगा।